मक्का मुकरमा में बारिश बरस रही है और आसमान से बरसती ये बूंदें रहमत इलाही का पैगाम लिए हुए हैं। बारिश के बावजूद मस्जिदुल हराम का मंजर दीदनी है, जहां लाखों जायरीन खुशू व खुजू के साथ इबादत में मसरूफ हैं। बैतुल्ला के गिरतवाफ जारी है। बारिश ने ना कदम रोके ना जज्बे कम किए। सफेद अहराम बारिश की बूंदों में भीगे हुए हैं, मगर दिल जिक्र इलाही से रोशन है। हर चेहरे पर सुकून, हर आंख में दुआ और हर दिल अल्लाह के हुजूर झुका हुआ है। ये वो लम्हे हैं जब जमीन और आसमान के दरमियान फासले कम हो जाते ये वो लम्हे हैं जब जमीन और आसमान के दरमियान फासला कम हो जाता है। बारिश में उठने वाले हाथ, लबों पर दुआएं और आंखों में आंसू, ये सब इस बात की गवाही दे रहे हैं कि रहमत के दरवाजे खुले हैं। बारिश के दौरान इंतजामिया की जानिब से हिफाजती इकदाम भी मुकम्मल रहे, जबकि जायरीन पूरे इत्मीनान के साथ तवाफ, सई और नमाज में मसरूफ नजर आए। फर्श पर पड़ती बारिश की बूंदें और बैतुल्लाह का स्याह खिलाफ, ये मंजर हर देखने वाले के दिल को छू जाता है। मक्का की ये बारिश सिर्फ पानी नहीं, ये सुकून है, ये उम्मीद है, ये अल्लाह की खास रहमत है। ऐसे लम्हों में तवाफ का ना रुकना इस बात की अलामत है कि जब नीयत खालिस हो तो कोई रुकावट इबादत को रोक नहीं सकती। ये रूहानी मनाजर हमेशा याद रहते हैं, क्योंकि यहाँ हर बूंद दुआ बन जाती है और हर कदम अल्लाह के करीब ले जाता है।